हेलो एंड फिर से आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। तो आज हम आया है अपना अतुआ योगा घर में क्योंकि कल मेरा भाई दो लोग ईटानगर जाने वाला है। ये रहा मेरा मेकी, मेरा बच्चा भी जाएगा, जॉर्डन जोहान दोनों सब जाएगा। तो उसके लिए आज पूरा माँ पिताजी के घर में खाना वाना खाने के लिए आया, चिकन वगैरह लेके। तो सब एक तरफ से इमोशन है, अपने बेटी को मिलने जा रहा है बोल के। ये मैं रहा, उसके बाद मेरे सामने में मेरा साली और साला और मेरा भाई दो जो हमेशा टेम्पर हाई रहता है इसका। तो अभी हम लोग घर जाएगा। तो खाना पीना खा के वहाँ से आ गया है। तो देखा है मेरा बेटा आने का साथ साथ सो गया ईटानगर जाने के लिए। ओवर एक्साइटेड है। तो देखते हैं कल सवेरे मैं उठ पाऊँगा नहीं, और मेरे लिए तो जिंदा बात है। तो यहाँ पे जितने भी कपड़े वगैरह है पैकिंग करने के लिए भाई दो ने पूरा तैयारी करके रख लिया है। और मेरा जोहन बेटा भी बाहर में कंबल उड़ के देख रहा है, देखता है क्या कर। तो ये रहा अपना जोहन बेटा जो कंबल के अंदर में है। कोई तो है सरप्राइज। अब क्या कर रहा है? कल आप ईटानगर जा रहे हैं ना, उमर का हुआ में। अब को याद आएगा ना? बताओ बताओ तो आपको याद आएगा? आपका नहीं आएगा? अच्छा बेटा है। तो आज मेरा माइकी जो बाहर में अभी पूरा जाने के लिए तैयारी कर रहा है। तो अभी तो रात का बज गया है 10:30। तो अभी हमको नींद नहीं लग रहा है। और प्लस मेरा माइकी जो अभी आपको दिखाऊंगा कि वो क्या कर रहा है बाथरूम में। देख सकते हैं कपड़ा धुला रहा है वो। मच्छर बहुत घूम रहा है रूम में। माइकी जा रहा है इसलिए ज़्यादा खुशी होने का जरूरी नहीं है, आंख से आंसू नहीं गिराना है। तो अभी पैकिंग वगैरह चलते रहेगा। नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट सवेरे को रिकॉर्डिंग करके देखते हैं। चलिए, तो फिर से गुड मॉर्निंग। तो आज वो टाइम है जो मेरे माइकी लोग को टाटा बाय बाय करने का। और जॉर्डन यहाँ रास्ता में कुछ पढ़ के जाएगा बोल के बुक लेके जा रहा है। और वहाँ पे मेरा माइकी रेडी हो गया। स्कूटी अभी सुबह के सवेरे के 5:30 हुआ है, कोई भी नहीं है रास्ता पे। तो अभी हम लोग काउंटर पहुँच गया। काउंटर पे हम लोग थोड़ा नाश्ता पानी कराएगा इसको। तो जॉर्डन को भूख लग रहा है बोलता है, इसलिए हम लोग नाश्ता पानी कराने के बाद थोड़ा देर के लिए रेस्ट करेंगे, क्योंकि कोई कस्टमर है वो पैसेंजर है वो आया नहीं है। तो उन लोगों के आने के बाद ही शायद हम लोग यहाँ से निकल जाएंगे। हम लोग नहीं, मेरा माइकी और बच्चा लोग। तो ये होटल में है, नया खुला है, नया मार्केट में हम पहली बार देखा, क्योंकि हमको ईटानगर ज़्यादा आना जाना रहता नहीं है। जोहन का अभी से मूड खराब है। और आई थिंक गाड़ी वो रहा सुमो, वही सुमो में जाएगा। और ये मेरा बच्चा, मेरा भाई दो, गना मिस यू। और ये रहा अपना का गाड़ी, मेरा माइकी बच्चा लोग इधर में बैठ के जाएगा। और ये जो पिमली पड़ती है अभी से उल्टी करना लग रहा है। माइकी को भी एकदम माथा दर्द है बोल रहा है, बेटा भी तरह चक्कर चक्कर लग रहा है बोलता है। फिर भी इन लोग को जाना ही है, और जॉर्डन तो खुशी है ही है। तो गाड़ी में बैठने के बाद और ये बाइंग उम लेके पैसा गिनने दंग, देखो दिन में कितना कमाता होगा। वाह। तो अभी टाइम आ गया टाटा करने का। मेरा बेटा और मेरा भाई दो सब बैठ गया है गाड़ी में, तैयारी कर रहा है। हम ये काम ख़त्म होने के बाद अपना काम में वापस जाना पड़ेगा, उपाय नहीं। तो यहाँ पे हम आ गया है अपना साइड में। उन लोगों को सी ऑफ करने के बाद ये रहा अपना नालो सर का, डॉक्टर नालो का बिल्डिंग, जहाँ पे होटल बनने जा रहा है। तो आप लोग कभी भी डापो आता है जो बाहर से देख रहे हैं, तो ये बनने के बाद आप ज़रूर यहाँ विज़िट करें। ये है अपना, ये कॉलोनी में है, ये आपका मेडिकल कॉलोनी में है। तो ये होटल बहुत लग्जरीज होने वाला है, और बहुत ही अच्छी तरीके से हम लोगों का काम यहाँ पे चल रहा है। तो एक्चुअली बहुत पहले ख़त्म होना चाहिए था, तो ये मार्च का वजह से सबका पेमेंट रुका हुआ था, इसलिए कोई
मालिक लोग काम जो कंटिन्यू नहीं कर पाया, लेकिन अभी मार्च कंप्लीट होने को है तो ये काम ज़रूर से ज़रूर पूरा होगा। तो हम लोग तो तैयार है करने के लिए। मालिक जो सामान वामान वगैरह को हम लोग को प्रोवाइड करेंगे तो हम फटाफट काम को ख़त्म करने के लिए करते हैं। और प्रोग्राम भी है, हम मोपिन सेक्रेटरी जो है उसके घर में भी हम लोगों को सामान पहुंचा के जाना होगा। तो जैसे कि देख सकता है, हम अपना काम को लिपटा उपटा के अब आ गया है अपना मोपिन सेक्रेटरी को अपना कॉलोनी में है। तो अपना फैमिली की तरफ से एक एक केस बियर पहुंचाने के लिए आ गया है। ऐसे बोलो, ऐसे ताकत से बताओ। ताकत से चलेगा। रोज मारेगा अभी हम। अभी से रोज सुबह उठ के मारेगा ना, दिन को मारेगा, रात को मारेगा। बजाओ बाकी तारे देना है तारे बार। हैप्पी मोपिन बोलो। ज्यादा डाल देगा ना। चल पैसा लेगा। मैं गायब कर दो, मेरा मुंह क्या कर। ओए तेरे पति क्यों गुस्सा होके गया? तुमको मारेगा गहरा हुआ बोला। पिताजी तुम गहरा हुआ दुलाई मारेगा। हम अच्छा से बरकाते रहेगा। क्या चल रहा है मोपिन ग्रुप लोग? जान कैसे हो? ठीक है। को थोड़ा मोटा लग रहा है, थोड़ा मोटी लग रहा है। हाँ क्या चल रहा है जिंदगी? तो अभी हम लोग रिसेप्शन हम लोग को बहुत अच्छा से किया बाबू बहन जो। उसके बाद हम लोग का जितना भी फैमिली मेम्बर्स है, मेरा मायकी का तरफ से जितना भी फैमिली मेम्बर्स है, सबने बहुत साथ दिया है अपना बेटा लोगों को। तो अभी हम लोग को यहाँ में एकदम खाना वाना खिलाएगा। तो खाना वाना खाने के बाद हम भी अपना ड्यूटी निकल जाएगा। तो यहाँ पे पूरा परिवार एक साथ बैठ के सब खा रहा है पी रहा है। तो एक तरफ से सोचने से बिग फैमिली होना बहुत मायने रखता है, क्योंकि आपको हर जगह से मदद मिलेगा, हेल्प मिलेगा। और हम लोगों का भी कुछ इस तरह ही है। यही है हम लोग का परिवार, मायकी का तरफ से है ये जो मेरा। तो हमको बहुत अच्छा लगता है। ये पूजा नहीं किया था ना। हैप्पी मोपिन बोलो। ज्यादा डाल देगा। चल पैसा लेगा। कोई इतना खूबसूरत, कोई इतना खूबसूरत, कोई इतना कौन है? सो इम्पोर्टेंट मैसेज फॉर माई आयु कोंगा। तो मीटिंग कर रहा है मेरा यारी दुल्हन आयु जो। तो सुनते हैं। तो जब अभी वहाँ का जितना भी काम वगैरह था करके, खाना वाना खा के आराम से आके मेरा छोटी की दुकान में बैठने के लिए कोशिश किया। तो शेरू हमको देख के पकौड़ी हिलाता है, पूंछ हिलाता है, बाऊ बाऊ बोलता है। उसका मतलब सिग्नल ये है कि वो हमसे बिस्किट चाहिए होता। तो 10 रुपये का पैकेट बिस्कुट ले दे के इसको पेट भरा के अभी हम निकलेंगे काम की ओर। और ऐसे ब्लॉग तो नहीं बना पाएगा, वैसे ये ब्लॉग भी बहुत पहले का बना के रखा हुआ था। अभी मेरा मायकी वापस आने वाला है, तो मोबाइल अच्छा नहीं होने के कारण इसलिए हम वीडियो नहीं बनाते हैं। तो देखते हैं, ऊपर वाला दया करने से एक ले लेगा। तो सबको बाय बाय, टाटा।